Okay.
अरे वाह, खेत तो एकदम साफ सुथरा पड़ा है। बस इसमें कमी है तो सिर्फ पानी की। आइडिया, वाटर पंप से खेत को पूरा पानी से भर दूंगा। अरे बेटा, जाओ और यहाँ हल्क को बुला के लाओ। मैं नहीं जाऊंगा, मुझे तो नींद आ रही है, मैं तो सोऊंगा आराम से। अरे बाबा, मेरा सर फाड़ दिया, मेरा सर फाड़ दिया रे। हर वक्त नींद नींद करता रहता है, अब मुझे ही फोन लगाना पड़ेगा। हेलो। अरे हल्क बेटा, जरा ट्रैक्टर लेके जाओ और वो वाटर पंप लेकर खेत पे आ जाओ। आने दो, बस थोड़ा और, थोड़ा और, थोड़ा और, बस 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 बस।
अरे ओ हल्क बेटा, बेटा तुम जाओ और ट्रैक्टर से बीज लेकर खेत पर पहुंचो। इतने में मैं इंजन से खेत को पानी पिला देता हूँ। Okay. अरे वाह, खेत तो पूरा पानी से भर चुका है। बेटा आ गए तुम बीज लेकर, शुक्रिया शुक्रिया। आहा, ये हुई ना बात। चल अब चलते हैं हल्क बेटा, एक हफ्ते बाद आते हैं। इतने में फसल भी नजर आने लगेगी। Okay. Hey, what happened? Okay. अरे बेटा जरा देखो तो अब की बार अपनी फसल कितनी हरी भरी हुई है। अरे हाँ बापूजी, मजा आ गया। हाँ बेटा वो तो है। अब तुम इन लोगों को बोल दो जरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं नहीं बोलूँगा, मुझे तो नींद आ रही है। अरे बाबा मेरा सर फाड़ दिया, मेरा सर हमसे हो गया है, हर वक्त नींद नींद करता रहता है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में बताओ अगला वीडियो कौन सा चाहिए। और हाँ, यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।